घर जाना था। देखिए ये तो भाई बहुत खतरनाक खाई है भाई। यहाँ पे कोई गिर गया तो भी मालूम मर गया, बचेगा नहीं वो। बड़ा ही अच्छा मौसम है, बहुत मज़ा आ रहा है। अभी रे कितने बैठे हो? दोनों बैठ गए। सुनो बिल बड़ा हसीन चेहरा, बड़ा हसीन मौसम है। बंदर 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 हो रहा, छोटा सा बंदर, चिंपैंजी। ये बंदर भी है यहाँ पे, दिख रहा है चिंपैंजी। ये बंदर है लंगूर। चढ़ जा। मेरे YouTube चैनल पे देख लियो। ये ट्रेन का सीन है और मैं तो जा रहा हूँ।